कौन सा आप रोड पे चलिए, हमारा यहाँ कोई काम भी नहीं है। तो तोड़ देता है ना, तोड़ देता है, रखना मुश्किल है ना। कटर का है, कटर लाओ, कोर्ट का करवा लाओ, शीशा पड़ेगा, वही पे बैठो, इधर नहीं आराम से नहीं, सीधा मार, सुनो, हाँ सर, हमारी आराम। नमस्कार, आप देख रहे हैं लाइव बिहार। मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। दिल्ली से कामाख्या जा रही नॉर्थ ईस्ट एक्सप्रेस बक्सर के रघुनाथपुर स्टेशन के पास दुर्घटनाग्रस्त हो गई, जिसके बाद सभी यात्रियों में हड़कंप मचा हुआ है। कई बोगियां बेपटरी हो गई। अगर खबर की माने तो लगभग 6 बोगी जो है बेपटरी हुई है और वो पलट गई है। हालांकि गाड़ी की जो रफ्तार थी वो लगभग कही जा रही है कि 110 से लेके 130 किलोमीटर के रफ्तार में गाड़ी चल रही थी, और इसी दौरान जो है पटरी बदलने के दौरान ये हादसा हुआ है, जिसके बाद यात्रियों को ज़बरदस्त झटका महसूस हुआ और देखते ही देखते 6 पटरी जो है पलट गई और कई पटरियां जो है बेपटरी हो गई और दूसरे पटरी पर जा पहुंची है। इस पूरे हादसे में जो खबर आई उसके मुताबिक 6 लोगों की मौत बताई जा रही है, जबकि दर्जनों की संख्या में लोग घायल हैं। आप वीडियो में तस्वीरों में साफ तौर पर देख रहे हैं किस तरीके का हालात है। हालांकि सूचना मिलने के बाद जिला प्रशासन के साथ साथ रेलवे प्रशासन बचाव कार्य में पूरी तरीके से जुट गया था। बचाव कार्य पूरी तरीके से चल रहा है और जो घायल थे उन्हें रघुनाथपुर पीएचसी पहुंचाया गया और जो अधिक घायल यानी कि गंभीर रूप से घायल यात्रियों को सदर अस्पताल और पटना भी रेफर किया गया है। तो आप वीडियो में देख रहे हैं किस तरीके का हादसा है। घटना के बाद स्थानीय लोगों ने इस स्थल पर काफ़ी मदद और राहत कार्य पहुंचाई है। हालांकि एसडीआरएफ और एनडीआरएफ की टीम भी इस काम में लगी हुई है। वो यात्री क्या कुछ बोल रहे हैं घटना के बाद, इसके अलावा अधिकारी भी कितना कुछ बताया है पूरे मामले पर, पूरे घटने पर, आप जरा सुन लीजिए। कितने परिवार थे आप लोग? 2 लोग थे। आप भी थे? हाँ, मैं भी था। किस बोगी में थे? B7 में। तो घटना कैसे हुआ? क्या आप लोग? हम लोग सो रहे थे, पता ही नहीं चला कैसे घटना हुआ। अच्छा। खाना वाना खा के हम सो गए थे। अचानक क्या हुआ? अचानक पलट गई गाड़ी पलट गई। हाँ, अचानक। बोगी में कितने लोग शामिल थे? अनुमान कैसे बताएंगे, पूरा भरा हुआ था बोगी। आपका क्या नाम है? मोहम्मद नासिर। आपके साथ कोई है? हाँ, मेरा साथी है। ये जो डेड बॉडी है आपके परिवार की? मेरा परिवार। क्या नाम है बच्ची का? अबू जैद। बच्ची नहीं है, जेंट्स है। एक बच्ची भी है ना? बच्ची नहीं मेरी। जो जेंट्स का क्या नाम है? अबू जैद। अबू जैद कहाँ से आ रहे थे? अबू जैद कहाँ से आ रहे थे? आनंद विहार से। कहाँ जाना था? किशनगंज। अच्छा, आपके सामने कई यहाँ पे लाशें निकली हैं, कुछ हम 2 देखे। 2 देखे हैं। हाँ। आपको भी चोटें आई है? हाँ, छोटा है। क्या नाम है आपका? मोहम्मद नासिर। अबू जैद का उम्र कितना है? उम्र तक नहीं कह पाएंगे, 23-24 साल होगा। आप लोगों का घर कहाँ है? किशनगंज। भोजपुर जिला और रोहतास जिला से भी एम्बुलेंसेस कई मात्रा में जो है रवाना कर दी गई है, वो भी शीघ्र पहुंचने में है। तो जो भी प्रयास है जिला प्रशासन के स्तर से किया जाना है, आप लोग देख सकते हैं हर संभव किया जा रहा है। स्थानीय नागरिकों की भी अच्छी भूमिका और योगदान जहां पे रहा है, वो भी धन्यवाद के लिए। हादसा का वजह क्या लग रहा है सर? जी नहीं, अब ये तो मैं कैसे बताऊं। तो कितने डेड बॉडी सर मिले हैं? अभी तक 4 मतलब जो है मृत व्यक्ति पाए गए हैं, उनको हम लोगों ने पीएचसी भेज दिया है। जो है आगे का अभी भी 100 निकाले जा रहे हैं सर? क्या चीज? अभी 100 निकाले जा रहे हैं? नहीं, अब वो तो पता नहीं उसको, बट जो बोगी ओवरटर्न हो गए उसको हम लोग काट के और फिर निकालेंगे। सर बोगी आपस में नहीं, 3 ही बोगीज हैं जो सीवियरली हैं, ये जो दिख रहा है जी। 4 हैं जी जी। अभी पुलिस तत्काल यहाँ पहुँच गई और लोगों को यहाँ निकाला गया यहाँ से। लगभग 25-30 लोग जो है वो इंजर्ड थे, ज़्यादातर उसमें माइनर इंजरी वाले ही थे। सबको पीएचसी रघुनाथपुर भेज दिया गया। 1 डेड बॉडी निकली है सर। मरने की भी सूचना है? अब आपको बताया 1 डेड बॉडी निकली है, तो मरने की सूचना है। राहत बचाव कार्य के लिए सर अभी क्या किया जा रहा है? आप देख ही रहे हैं, सारा कार्य हो रहा है। कितने बोगी क्षतिग्रस्त हुए हैं अभी? लगभग सारी बोगीज डिरेल्ड है। इसमें 2-3 बोगी जो है वो पलट गई है। तो ये अनुमान तो सर क्या अनुमान? कितने लोग अभी और दबने की ये अनुमान लगाया जा सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है सर, धन्यवाद। ठीक है। तो अभी आपने यात्री को सुना है, अधिकारियों को सुना है, किस तरीके से घटना के बाद राहत और बचाव कार्य जारी है, किस तरीके से घटनाएं हुई और यात्रियों में कैसा माहौल रहा उसको भी यात्री ने बयां किया है। किस तरीके से लोगों की मौत
हुई है, किस तरीके से लोग अपने सामने अपने लोगों को मरते हुए देखे लेकिन कुछ भी नहीं कर पाए हैं। इस घटना के बाद हालांकि रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने पूरी तरीके से जांच करने का आदेश दे दिया है और रेलवे की टीम भी लगातार राहत और बचाव कार्य में जुटी हुई है। हालांकि घटना की अगर बात करें तो जो कारण निकलकर अब तक सामने आया है उसके मुताबिक कई जगहों पटरियों के नीचे से पत्थर हटाए गए मिले हैं। हालांकि अभी तक ऐसी कोई साजिश की आशंका तो नहीं बताई गई है, पुष्टि नहीं की गई, लेकिन जांच टीम जिस तरीके से जांच करे उसके मुताबिक जरूर ये खबरें निकल कर आ रही है। इस दुख की घटना में, इस मर्माहत कर देने वाली घटना के बाद पीड़ित परिवार और यात्रियों के प्रति आप अपनी संवेदनाएं जरूर रखिए और व्यक्त भी कीजिए। तब तक के लिए बने रहिए लाइव बिहार के साथ। आपका शुक्रिया। लाइव बिहार यूट्यूब पर सब्सक्राइब और फेसबुक पर लाइक जरूर करें।